सृष्टिकर्ता मेरा पिता बन गया। यहोवा एलियोन सृष्टिकर्ता मेरा पिता बन गया। अब तो मैं सनात हूँ, अब तो मैं सनात हूँ। एशिया 58 का 12वां वचन। तेरे वंश के लोग बहुत काल के उजड़े हुए स्थानों को फिर बसाएगा। तू पीढ़ी से पीढ़ी पड़ी हुई नींव पर घर उठाएगा। सब लोग बोलो, पीढ़ी से पीढ़ी पड़ी हुई नींव पर हम घर उठाएगा। That's an amazing word. काफी पीढ़ियों से वो नींव ऐसे ही पड़ा है। कोई बाप दादाओं का काल में क्या हो गया, वो नींव डाला है लेकिन कोई उसके ऊपर बना नहीं पाया। लेकिन कहो, मेरे वंश उसके ऊपर घर उठाने वाला है। हालेलुया। मेरे बच्चों उसके ऊपर बनाने वाला है। मेरा समय में, मेरा जमाना में एक अद्भुत काम उसके ऊपर होने वाला है। पीढ़ी पीढ़ी से पड़ी हुई नींवों के ऊपर हम घर बनाएगा। आपका दादाजी के समय में आपका घर में कुछ आशीष ना आया होगा, आपका पिता ने मेहनत किया, कुछ आशीष ना आया होगा, लेकिन आप कहो, मेरे जमाना में, इस समय में, मेरे पीढ़ी में हम उधर घर बनाएगा। उस नींव को ऊपर हम बनाऊंगा। हालेलुया। एशिया 58 आपको जानते, उपवास का बारे में बताया एक अध्याय, उपवास का बारे में है ना, इट्स अबाउट फास्टिंग। और 58 में क्या बताया मालूम है, अच्छे रीति में कैसे फास्टिंग लेना है और परमेश्वर पसंद करने वाला फास्टिंग किस तरह का फास्टिंग है। उधर स्पष्ट रूप में लिखा, परमेश्वर पसंद करने वाला फास्टिंग, फास्टिंग एक तरह का भूख हड़ताल नहीं है। हालेलुया। एक तरह का भूख हड़ताल नहीं है फास्टिंग। हालेलुया। जब एक व्यक्ति फास्टिंग में बैठेगा, उस उपवास का द्वारा हर जंजीरों खुल जाएगा। हालेलुया। शैतान रखा हुआ जुआओं क्या होने वाला है, टूट जाएगा। जरा पढ़िए 58 का 7 और 8। क्या वो ये नहीं कि अपनी रोटी भूखों को बांट देना, अनाथ और मारे मारे 6 से पढ़िए। जिस उपवास से मैं प्रसन्न होता हूँ, जिस उपवास से मैं प्रसन्न होता है, वो क्या ये नहीं। देखो, परमेश्वर प्रसन्न करने वाला उपवास इधर लिखा है। ऐसे उपवास में प्रभु क्या होते हैं, खुश होते हैं। हाँ, हर वर्ष का लोग 4 दिन उपवास में बैठा, प्रभु कभी खुश हो जाएगा मालूम है। इस 4 दिन के अंदर हालेलुया एक बड़ा रिस्टोरेशन अपना जीवन में होना चाहिए। इस 4 दिन के अंदर कलीसिया को दबा के रखा कुछ बंधनों टूट जाने चाहिए। इस 4 दिन के अंदर अपने परिवार में आजाद होना चाहिए। इस 4 दिन के अंदर जंजीरों खुल जाना चाहिए। तो परमेश्वर खुश हो जाएगा। तो परमेश्वर कहेगा, इस उपवास में बहुत प्रसन्न है। इस्राएल का लोग बाबिलोन में था, बहुत उपवास करते था। क्यों उपवास करते था? क्योंकि उनको जानते उपवास का दारा ही ये बंधनों खोलने वाला है। कैसे बंधन खोलने वाले? उपवास का दारा ही ये बंधन खोलने वाला है। इसलिए दानियल बुजुर्ग था, फिर भी उपवास लेता था। दानियल बुजुर्ग था, बहुत उम्र था। 17 साल बाद में जब हम दानियल का किताब पढ़ेगा, बाबिलोन में पहुंच कर 17 साल हो गए, 70 ईयर्स, लगभग 20-25 साल उम्र में उन्होंने बाबिलोन में पहुंचा है। तो अभी कितना उम्र होगा उसका? 90 साल का आसपास होगा, 90 का ऊपर होगा। 90 साल का एक बुजुर्ग व्यक्ति 21 दिन उपवास में बैठ रहे। हेलो, नौजवान नहीं है। दानियल की किताब में आपने देखा ना, दानियल जब देखा यरूशलेम का उजड़े हुए अवस्था, हेलो, यरूशलेम को उजड़े हुए अवस्था 17 साल में बदलने वाला है। फिर से प्रभु शहर को बनाने वाला है। तभी दानियल का कितना साल उम्र है? वो उपवास में बैठ रहे, वो बोल रहे, प्रभु अगर आपने इसे वायदा दिया वो पूरा करो।
मैं पूछना चाहता हूं, 90 साल उम्र हो गया, अभी उसको उपवास करने का क्या जरूरत है? क्योंकि प्रभु ने यरूशलेम का उजड़े हुए अवस्था का बदला, तो भी उसको कुछ मतलब नहीं है, क्योंकि उनका तो समय एकदम लास्ट है। उनके लिए नहीं प्रार्थना कर रहा, ही इज नॉट प्रेइंग फॉर हिम। हालेलुया। वो उपवास उनका कुछ फायदा के लिए नहीं है, अगले पीढ़ी के लिए, अगले वंश के लिए, नेक्स्ट जनरेशन के लिए। हालेलुया, है ना। देखो इस वचन में क्या लिखा है मालूम है? उपवास का द्वारा बंधनों क्या होने वाला है? टूट जाने वाले। पढ़िए, जिस उपवास से मैं प्रसन्न होता हूं, जिस उपवास में मैं प्रसन्न होता हूं, वो क्या ये नहीं कि अन्याय से बनाए हुए दासों और अंधे सहने वालों का जुआ तोड़कर, जुआ को तोड़कर उनको छुड़ा लेना और सब जुओं को टुकड़े टुकड़े, सब जुआओं को क्या करना है? टुकड़े टुकड़े करना है। यावरी यॉक्स, है ना, जो जुआ आपको ऊपर रखा उसको टुकड़े टुकड़े करना है। कहा? परमेश्वर प्रसन्न होने वाला उपवास प्रार्थना में। हाँ, उसका आगे क्या वो ये नहीं है कि अपनी रोटी, बस देखो, तो ये अध्याय में आगे भी उपवास का बारे में बताया है और बोला है ऐसे परमेश्वर प्रसन्न करने वाले उपवास में जो बैठेगा उनको क्या आशीष मिलने वाला है, इसका बारे में आखिरी भागों में लिखा है। तो अच्छे रीति में उपवास में बैठेगा तो हालेलुया क्या आशीष उनको मिलेगा, उसका लगभग 8 से पढ़ेगा तो अच्छा है। पढ़िए, तब तेरा प्रकाश क्या होने वाला है? तब तेरा प्रकाश पाँव फटने के समान पाव फटने का समान चमकेगा। अभी क्यों नहीं चमक रहे? अभी तेरा प्रकाश क्यों नहीं बाहर आ रहे? क्योंकि तेरे ऊपर जुआ रखा है, क्योंकि तुझे शैतान दबा के रखा है। तुम गुलाम है अभी भी, लेकिन उपवास का द्वारा उस बंधन को जब तुम खोलेगा तभी तेरा उजियाला पाव फटने का जैसे क्या होने वाला है? चमकेगा। हालेलुया, तेरा रोशनी बाहर आएगा, तुम चमकने वाला है। जो अभी तक चमक, जिसका चमक बाहर नहीं आया उसका चमक बाहर आने वाला है। काफी लोग ऐसे सेवगाई में है, चमक क्या हुआ नहीं, बाहर आया नहीं। टोकरी के अंदर रखा दिया जैसे, दिया जल रहे अंदर, लेकिन कोई दुनिया में उसका प्रकाश, उसका उजियाला, है ना। एक टोकरी से क्या किया? दिया को क्या किया? ढके रखा है, लेकिन हालेलुया उस टोकरी को हटाएगा, उसका चमक बाहर आएगा। वैसे ही अपना जीवन में भी जो दबावों, जो शैतानिक जुआओं, हालेलुया जिस दासत्व का नीचे हम है उसको हम तोड़ेगा प्रार्थना का द्वारा, उपवास का द्वारा। क्या होने वाला है? हालेलुया अपना चमक बाहर आएगा। पाव फटने का समान, मतलब लाइक द मॉर्निंग, है ना। हालेलुया सनराइज कैसे होते, पाव फटना का प्रकाश कैसे, उजाला कैसे उठते, वैसे आपका चमक भी बाहर आएगा। आगे पढ़िए, और तू शीघ्र चंगा हो जाएगा, तुम शीघ्र चंगा हो जाएगा। तेरा धर्म तेरे आगे आगे चलेगा, तेरा धर्म तेरा आगे आगे चलेगा। यहोवा का तेज तेरे पीछे रक्षा करते चलेगा, यहोवा का तेज, उसका महिमा, उसका जलाल तेरा पीछे रहेगा। तब तू पुकारेगा और यहोवा उत्तर देगा, और यहोवा उत्तर देगा। तू दोहाई देगा और वो कहेगा मैं यहाँ हूँ, मैं यहाँ हूँ। यदि तू हेलो, तुम दोहाई देगा और उत्तर तुम सुनेगा। उत्तर तुम, हम सब मांगने वाला लोग नहीं है, हम कान लगाएगा तो हम उनका आवाज भी सुनने वाला लोग हैं, क्योंकि अपना परमेश्वर जीवित परमेश्वर है। भजन संहिता 85 का 8 में हम पढ़ा, प्रभु आप मुझसे क्या कहना चाहते हो, मैं कान लगा के क्या करेगा, सुनेगा। इस वर्ष का हालेलुया सन 2019 के लिए आपका पद्धति क्या है? आप मुझसे बात करो, मैं सुनने के लिए तैयार है। मैं दोहाई देगा, ऐसे बकबक करते नहीं रहते हम, है ना। लेकिन हम बोलने के बाद में, हम मांगने के बाद में कान लगाएंगे, क्योंकि हमें जानते अभी मेरा परमेश्वर मुझसे बात करेगा, उत्तर मिलने वाला है, उसका आंसर मेरे कान में पहुंचने वाला है। मैं दोहाई देगा और तुम क्या करेगा? तुम, और क्या बोला है उधर? तू दोहाई देगा और वो कहेगा मैं
मैं यहाँ हूं बेटा, मैं यहाँ हूं। तुम जब दोहाई देगा परमेश्वर क्या कहेगा बेटा, है ना। हालेलुया, हालेलुया। जैसे बच्चा रोते रात को, माँ बोलते मैं यहाँ हूं, हालेलुया, रो मत। डैडी बोलते डैडी है ना इधर, हालेलुया। जैसे परमेश्वर आपसे कहेगा आई एम हियर, हालेलुया। तुझे रोने का जरूरत नहीं, आई एम हियर, मैं यहाँ हूं। कौन कह रहे, मैं तेरा संग में हूं, तुझे चिंता करने का जरूरत नहीं है। आगे पढ़िए। यदि तू अंधेर करना, यदि तू अंधेर करना, उंगली उठाना, दुष्ट बातें बोलना छोड़ दे। ये सब तुम्हें छोड़ना है ना। अंधेर करना, उंगली उठाना, दुष्ट बातें कहना छोड़ दे। उदारता से भूखे की सहायता करे, उदारता से भूखे की सहायता करे, और दीन दुखियों को संतुष्ट करे, दीन दुखियों को संतुष्ट करे। तब अंधियारे में तेरा प्रकाश चमकेगा। ओ तब अंधियारा में तेरा प्रकाश चमकेगा। और तेरा घोर अंधकार दोपहर का सा उजियाला ओ तेरा घोर अंधकार, अभी कैसे घोर अंधकार है, लेकिन दोपहर का जैसे उजियाला हो जाएगा। और आगे, यहोवा तुझे लगातार लिए चलेगा, यहोवा तुझे लगातार लिए चलेगा, और अकाल के समय तुझे तृप्त और तेरी हड्डियों को हरी भरी कर। देखो, अकाल का समय तुम भूखा बैठेगा नहीं, अकाल का समय में भी तुम तृप्त रहेगा। हालेलुया। जब सब कुछ है तभी 2 समय का खाना छोड़ के उपवास में बैठा, है ना। ऐसे नहीं हम इसलिए उपवास में बैठ रहे, हाल अपने पास घर में कुछ नहीं है क्या, ऐसे नहीं। क्या अकाल का समय क्या आपके घर में कुछ है नहीं है क्या? हालेलुया। ऐसे भूखा क्यों बैठ रहे? हालेलुया। कड़की का समय इसलिए हम नहीं बैठ रहे। हालेलुया। घर में खाना है, उस खाना हम किसको देगा? ये वचन में ऐसे लिखा है। देखो, उपवास में बैठ के मत सोचो थोड़ा पैसा बच जाएगा। हालेलुया। ये हफ्ते का खाना अगले हफ्ते हम क्या करेगा, खाएगा ना। उसको हम क्या करना है, जो खाना हम घर में पकाया हम खाएगा नहीं, वो गरीब को जाके जो भूखा लोग उनको खिलाना है, स्वर्ग खुश हो जाएगा। स्वर्ग चैरिटी वर्क का बारे में परमेश्वर का कितना बड़ा मन है, देखो आप। हालेलुया। जो चैरिटी वर्क हम कर रहे उसका ऊपर परमेश्वर का बहुत बड़ा आशीष है। हालेलुया। ऐसे नहीं है सिर्फ प्रार्थना करने से आशीष मिलते हैं, हम जो चैरिटी करते हैं ना, लोगों को मदद करते हैं ना, उसमें भी बहुत बड़ा आशीष है। हालेलुया। धन्यवाद यीशु। आगे पढ़िए। और तू सींची हुई बारी, सिंची तुम कैसे रहेगा? देखो, मैं कहा जब सब कुछ तेरा घर में है, खाने के लिए खाना सब कुछ है, तभी 2 समय खाना छोड़ के बैठा, उपवास में बैठा, और वो खाना गरीब को खिलाया। क्या होने वाला है मालूम है? तेरा जीवन में जब अकाल आएगा तुम भूखा बैठेगा नहीं। तेरा जीवन में जब कड़की का समय आएगा तुम, हाँ हालेलुया, तेरा जीवन में जो अकाल आएगा तुम भूखा बैठने वाला नहीं है। हालेलुया। तेरा हड्डी उस अकाल का समय में भी हरी भरी रहेगा, तेरा हड्डी सूख जाने वाला। These are the promises of the word of God। परमेश्वर का वचन का वायदों में परमेश्वर कभी झूठ बोलने वाला नहीं है। झूठ बोलने के लिए वो इंसान नहीं है, बात बदलने, जुबान बदलने के लिए इंसान नहीं है। These are promises my dear church। हमें मिला वो वायदों में परमेश्वर का वचन का व्यवस्था के अनुसार जीने वाला, कोई भी चीज में उसको कमी ना होने वाला है। इसलिए परमेश्वर के वचन में लिखा है, नेरोड नडक्कदवर्को अवन ओरु नन्मैक्कु मुडक्कम। जो खरे रास्ता में चलने वाले को कोई भी फलाई में कोई खटी, कोई कमी ना होने वाला है। धन्यवाद यीशु। आगे पढ़िए। सिंची हुई बारी जैसे, ऐसे सोते के समान होगा, जिसका जल कभी नहीं सूखेगा। ओ ऐसे सोते का समान होगा। किसके बारे में बोल रहे? जो उपवास का द्वारा जुआ को तोड़ा, उसका बारे में बोल रहे। अभी तक आपका जीवन एकदम सूखे हुए अवस्था था, है ना। क्यों? क्योंकि जुआ रखा था आपका ऊपर, बंधन का नीचे था, लेकिन उसको तोड़ेगा, उस शत्रु को, उस अंधेर करने वाले शक्तियों को हटाएगा। क्या होने वाला है? सींचे हुए बारी जैसे। हालेलुया। सींचे हुए बारी जैसे, हल्का शानदार, और कभी ना सूखने वाला सोता जैसे, कभी ना सूखने वाला सौदा जैसे तुम आशीषित होने वाला है। और आगे पढ़िए। तेरे वंश के लोग बहुत काल के उजड़े हुए
ओ हाल बहुत काल से उजड़े हुए शून्यता है, लेकिन तेरे वंश क्या करेगा? तेरे वंश का अर्थ क्या है? तेरे बच्चों, तेरे पीढ़ियों। 90 साल में दानिएल उपवास में बैठा है। किसके लिए उपवास में बैठा है? उनके लिए नहीं, अगले पीढ़ी के लिए। एक बात मैं आपको कहना चाहता, आप अभी उपवास ले रहे, सिर्फ आपके लिए नहीं, अगले पीढ़ी भी आशीषित होने वाला है। आज जो आंसू बहा रहे ना, आज जो रो रो के प्रार्थना कर रहे हैं ना, एक बूंद आंसू भी व्यर्थ में जाएगा नहीं। आज भूखा बैठ के हालेलुया प्रार्थना करते हैं ना, ये उपवास कहां भी व्यर्थ में जाने वाला नहीं है। आपका वंश के बारे में परमेश्वर का वचन ऐसे कहते, तेरा वंश उजड़े हुए जगहों में फिर से बसेगा। हालेलुया, दे विल री-इनहाबिट। हालेलुया, फिर से बसूंगा। और उसका आगे, तू पीढ़ी पीढ़ी की पड़ी हुई, तू पीढ़ी पीढ़ी की पड़ी हुई नींव पर घर उड़ाएगा। आमीन, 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 आमीन। सुनो, ध्यान से सुनो, कौन कौन घर उड़ाएगा? मैं। सब लोग कहो तू, है ना? तू का अर्थ क्या है? मैं, है ना? जो बॉस में बैठा हम। हालेलुया, कहो हम पीढ़ी पीढ़ी से पड़ी हुई नींव पर। कल रात से प्रभु का आत्मा बोल रहे, नींव के ऊपर बना नहीं पाया, नींव के ऊपर बना नहीं पाया, आपका परिवार को बना नहीं पाया, आपका जीवन को बना नहीं पाया। काफी सालों से क्या अवस्था है? उजड़े हुए अवस्था है। क्या आपका कल्पना में देखो, कोई घर बनाने के लिए नींव डाला लेकिन बना नहीं पाया, कैसे रहेगा उस नींव? जंगली जाट सब बैठ के, है ना, एकदम हालेलुया उजड़े हुए अवस्था में रहेगा उधर। लेकिन वचन कहते, तो उपवास और प्रार्थना के साथ में बैठो, हालेलुया, उस जुआ को परमेश्वर तोड़ेगा और उसी नींव के ऊपर, उसी नींव के ऊपर, जिस नींव के ऊपर एक लेयर ईटा फुर्स नहीं रख पाया, उसी नींव के ऊपर तुम तेरा घर बनाएगा। वीड बनी है। That's a big concept in Bible. घर बनाएगा, this is a biblical concept, है ना? Building your house, hallelujah. Building your house means building your family, building your life, hallelujah. Building your house का मतलब क्या है? आपका घर बनाने का मतलब क्या है? एक मामूली के ना एक घर नहीं है, that's your life, hallelujah. अगर परमेश्वर ने घर नहीं बनाएगा तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? हालेलुया, एक घर नहीं है, अपना जीवन है, अपना जिंदगी है, अपना लाइफ है। सही है ना? सही है ना? हालेलुया। हम क्या करेगा? घर बनाएगा। हालेलुया। राहेल का बारे में ऐसे कहा है, राहेल, है ना? राहेल उनके लिए एक घर बनाया। राहेल उनके लिए अर्थ क्या है मालूम है? She built her life. हालेलुया, हालेलुया। रूथ को जब आशीषित करते, रूथ को जब आशीषित करते, सारा, हालेलुया, रेचल, रिबेका, इन सभी नारियों का नाम लेके बेथलेहम का पूर्व कौम ने, उस एरिया का बुजुर्ग लोग ने रूथ को क्या किया? आशीषित किया। आशीषित करने के लिए किसका नाम लिया? राहेल, सारा, रेचल, इन सब का नाम लिया। क्यों उनकी नाम लिया? क्योंकि उधर लिखा है वो लोग इस्राएल का घर बनाया। तो घर का अर्थ क्या है? घर का अर्थ फैमिली, घर का अर्थ लाइफ। हालेलुया। तो आपने कहो काफी सालों से जो मेरा लाइफ में बना नहीं पाया, कुछ लोग कहते हैं मेरा लाइफ में मैं कहां भी पहुंचा नहीं, है ना? मेरा लाइफ में मैं कहां भी नींव डाला लेकिन उसके ऊपर मैं बना नहीं पाया, मेरा लाइफ अधूरा है। हालेलुया। कोई किसी व्यक्ति को ऐसे फीलिंग है कि आज सुबह मेरा लाइफ क्या है? पूरा हुआ नहीं, अधूरा है ना? पूरा हुआ नहीं। हालेलुया। आज सुबह प्रार्थना करो, काफी सालों से जो नींव डाल के रखा, पीढ़ी पीढ़ियों से नींव डाल के रखा, उस नींव के ऊपर मैं घर बना पाऊंगा। मैं इसे बोलना चाहता हूं, इस उपवास प्रार्थना ऐसे कुछ लोगों का जीवन में बहुत बड़ा एक टर्निंग पॉइंट बनाना चाहता हूं। मेरा नींव के ऊपर बनाने से मुझे कुछ ना तो कुछ चीज रोकते। हालेलुया। अभी भी मेरा परिवार, मेरा खानदान एक उजड़े हुए स्थिति में है। मेरे बाप दादाओं के काल से जो कोशिश हो रहे,
बनाने के लिए, लेकिन कोई अपना घर को बना नहीं पाया। लेकिन मेरा जमाना में, इस पीढ़ी में पाव फटना जैसे मेरा उज्याला, मेरा चमक बाहर आने के लिए भोर का समय में कैसे सूरज उठ के आते वैसे। अरे प्यारो, ये वचन बोलने के लिए मैं खड़ा नहीं था। मैं साम्स 85 से बात करना चाहता था, लेकिन प्रभु का आत्मा मुझे ऐसे ही उठा के लेके आया एशिया 58 में। इसका अर्थ स्पष्ट है। हालेलुया, इट्स वेरी क्लियर। आपका नींव के ऊपर प्रभु बनाना चाहता हूं। इसका अर्थ क्या है मालूम है? पवित्र आत्मा स्पष्ट रूप में गाइड कर रहे हैं। कितना लोग ऐसे दिल के अंदर सोच रखा है, मैं कहां भी पहुंचा नहीं, मेरा लाइफ कहां भी पहुंचा नहीं, मेरा लाइफ को अभी तक मैं बना नहीं पाया, मेरा उम्र इतना हो गया, मैं कुछ कर नहीं पाया। परमेश्वर घर नहीं बनाएगा तो बनाने वाला व्यर्थ में मेहनत करते। लेकिन परमेश्वर जब आपका घर को बनाना शुरू करेगा, आपको भी मालूम नहीं पड़ेगा कैसे घर पूरा हो गया, इसका ईंटा कहां से आया। ओ हालेलुया, आपको भी नहीं मालूम पड़ेगा। अगर यहोवा परमेश्वर ने घर नहीं बनाएगा तो बनाने वाला क्या करते हैं? व्यर्थ में। कौन सा वचन है? वचन संहिता 127 का पहले का आयत तो में पढ़िए जरा। यदि घर को यहोवा ना बनाए तो उसके बनाने वालों का परिश्रम व्यर्थ में। यदि परमेश्वर ने शहर को, यदि नगर की रक्षा यहोवा ना करे, रखवाले का जागना। ओ हालेलुया, अगर परमेश्वर नगर को रक्षा नहीं करेगा तो कितने भी भोजियों रात को जाग के उसको क्या करने दो, रक्षा करने दो, कुछ फायदा नहीं। इसका अर्थ क्या है मालूम है? अगर परमेश्वर अपना जीवन को नहीं बनाएगा तो अपना मेहनत व्यर्थ है। लेकिन जब परमेश्वर काम करना शुरू करेगा, जब परमेश्वर हालेलुया घर बनाना शुरू करेगा, क्या होने वाला है? आगे का वचन हो, तुम जो सवेरे उठते और देर करके विश्राम करते। मेहनत है ना, अर्ली मॉर्निंग है ना, हम उठ के क्या करेगा? काम करेगा। और रात को लेट, क्यों? मेहनत है ना। हालेलुया, बहुत मेहनत करते। और दुख भरी रोटी खाने के लिए भी टाइम नहीं है। इसमें से मैं जानते कुछ लोग है ना, काम का बीच में खड़ा होकर खाना खाएगा ना, खाना खाने के लिए भी। कुछ लोग ऑफिस में ना खाना खाते समय में भी काम करते रहेगा। हालेलुया, हालेलुया। आगे पढ़िए। ये सब तुम्हारे लिए व्यर्थ है। क्यों? क्योंकि वह अपने प्रियों को यूं ही नींद प्रदान करता है। देखो, क्योंकि वो अपने प्रियों को, उस वचन का और भी एक ट्रांसलेशन है, नींद प्रदान करते हैं, वो भी सही है। नींद में प्रदान करते हैं। कैसे? जब तुम सोते रहेगा परमेश्वर तेरा काम करके देगा। हालेलुया, ऐसे भी एक ट्रांसलेशन है। अपना प्रिय को उन्होंने नींद में देने वाला है। तुम मेहनत नहीं कर रहे, हालेलुया, तुम जब सोते रहेगा परमेश्वर तेरा दरवाजा, तेरा द्वार, तेरा सौदा खोल के दे देगा। तो कौन घर बनाएगा? परमेश्वर। गुरेगांव में से जो सार आते था पहले, उन्होंने काफी बार मुझको बताया, उसका गवाही है जोसेफ साहब। वो बे शहर में आ गया, पढ़ाई के बाद में एक नौकरी मिलना जरूरी था। हालेलुया। और रहने के लिए कुछ जगह नहीं था। कोई एक पहचान वाला का साथ में कुरला साइड में, माहौल साइड में एक चाल में रहता था। चाल बोलेगा तो एकदम क्या बोलते, एकदम पुअर सिचुएशन था। हालेलुया। एक ही व्यक्ति को सोने का जगह था उधर। कैसे करता था मालूम है? हालेलुया, सार सुबह काम ढूंढने के लिए बाहर जाएगा, उस समय जो साथ में है वो उधर सोएगा, क्योंकि उनको नाइट ड्यूटी है। वो नाइट ड्यूटी में चला जाएगा, फिर उस जगह में ये सोएगा। हालेलुया, ऐसे जिंदगी बिताते था। लेकिन उन्होंने कहा, जब गांव से आया, उसका दादी माँ ने उनको कहा, बेटा तुम कहाँ भी जाओ परमेश्वर को भूलना
एक बाइबल हाथ में दिया और कहा देखो जहाँ भी तुम जाओ हर दिन बाइबल पढ़ना है। और उस दादी माँ ने बोल के दिया बेटा अगर परमेश्वर तेरा जीवन को नहीं बनाएगा तो तुम कहाँ भी पहुँचने वाला। इसलिए उनका उस नौजवान उस उम्र में ही उसको ये ज्ञान मिला। क्या ज्ञान मिला मालूम है? मेरा पढ़ाई से कुछ होने वाला नहीं है, परमेश्वर मेरा जीवन को बनाना जरूरी है। उन्होंने मुझसे कहा उस चाली में बैठ के एक दिन उन्होंने इसे प्रार्थना किया, प्रभु अगर तुम मेरा घर को नहीं बनाएगा तो मेरा मेहनत व्यर्थ में, मेरा घर को आप बनाओ। 40 साल बाद में रिटायरमेंट सबके बाद में उन्होंने गवाही बोल रहे मेरा जीवन को प्रभु ने क्या किया, बनाया। हम भी पीछे मुड़ के देखेगा तो हमें भी ये गवाही बोल पाओगा मेरा जीवन को मैंने नहीं बनाया, जो भी मेरा जीवन में हो गया वो ईंट कहां से आया मुझे नहीं पता है। हालेलुया। घर बन गया, कैसे बन गया मुझे जानता नहीं है, क्योंकि उसका प्रिय को उन्होंने नींद में देने वाला परमेश्वर है। आपको भी दे देगा। Righteousness will go in front of you and the glory of God will follow you. Hallelujah. तेरा आगे धार्मिकता जाएगा और तेरा पीछे क्या आने वाला है? परमेश्वर का जलाल, परमेश्वर का तेज, परमेश्वर का महिमा। Hallelujah. If you are a righteous person, let your righteousness go in front of you. Hallelujah. And the glory of God will follow you. कहां भी मैं जाएगा, मैं उधर पहुंचने के कारण से मेरा पीछे प्रभु का तेज, प्रभु का महिमा उधर पहुंचने वाला है। हालेलुया। सालों साल से ऐसे ही पड़ा हुआ नींवों के ऊपर घर बनाएगा। हबक्कुक ने कहा प्रभु वर्तमान काल में आपका महिमा प्रकट कर दीजिए, आपने जो काम शुरू किया उस काम को पूरा कर दीजिए। आज सुबह कितना लोग प्रार्थना करेगा? एक क्षण आंखों को बंद करके इसे प्रार्थना करो, प्रभु जी मेरा जीवन में, एवरी आइज क्लोज्ड, मेरा जीवन में सालों एक एक साल ऐसे निकल जा रहे हैं ना, ऐसे कहो प्रभु जी साल बीत जाने से पहले, सालों हालेलुया खत्म होने से पहले मेरा जीवन में आपने शुरू किया कामों को पूरा करो। जो नींव डाला उस नींव को ऊपर मैं बनाना चाहता हूं। मेरा मेहनत से ना होने वाला है, हम सिर्फ नींव डाला है, हम सिर्फ नींव डाला है, हम सिर्फ नींव डाला है। कितना लोग विश्वास करते हैं इस वचन आपके लिए था? अगर इस वचन आपको स्पर्श किया, हाथों को स्वर्ग की ओर उठा के बोलो प्रभु जी इस वचन मेरे लिए था, मेरा जीवन में एक अद्भुत कार्य कर दीजिए। मेरा नींवों के ऊपर सालों साल से ऐसे ही पढ़ाए, सालों साल से ऐसे ही पढ़ाए, मेरा नींव के ऊपर मैं घर बनाना चाहता हूं। उसका ईंट कहां से आएगा मुझे जानता नहीं है, उसके लिए रेती कहां से आएगा मुझे जानता नहीं है। हालेलुया। उसके लिए सामग्री कहां से आएगा मुझे जानता नहीं है, लेकिन मैं बनाना चाहता हूं। मेरा मेहनत व्यर्थ है, लेकिन आप नींद में देने वाला परमेश्वर है। आप हालेलुया मेरे लिए प्रबंध करने वाला परमेश्वर है, मेरे भविष्य के लिए प्रबंध करने वाला परमेश्वर है। कुछ लोगों को देखे प्रभु का आत्मा बोल रहे आपका घर का स्थिति को प्रभु बदलना चाहते हैं। जो श्राप का शक्ति आपका परिवार को दबा के रखे, उस नींव के ऊपर फिर से बनाने के लिए नहीं दे रहा। उस जुआओं को तोड़कर, उस श्राप का शक्तियों को तोड़कर, पीढ़ी पीढ़ियों से बना नहीं पाया आपका जिंदगी को, आपका परिवार को, आपका लाइफ को, पर इस दिनों में बनाना चाहते हैं।